हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में। हिचकी आने पर आपको घर पर कैसे उसको रोकने के लिए उपाय करने चाहिए। आओ शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले तो नीम की पत्तियां लें, उनको इकट्ठा करके आग जला दें और सूखा धुआं करते हैं। इस धुएं में काली मिर्च का चूर्ण डाल दें और इस धुएं को अपने अंदर खींचना चाहिए। इसे खींचने से हिचकी आनी तुरंत बंद हो जाती है। दूसरे नंबर पर अगर बात करें तो अदरक के रस में शहद मिलाकर उसको चाटने से भी जो है हिचकी आने से छुटकारा मिल जाता है। आगे बात करें तो जो हमारी मूली होती है उसके ऊपर जो पत्ते होते हैं, हरे पत्ते, उन पत्तों को चबाने से भी हिचकी आनी बंद हो जाती है। अगर इन नुस्खे की बात करें तो जो नारियल का पानी होता है जो हम आम बाज़ार से मिल जाता है, उसे पीने से भी इस जो हिचकी की बीमारी है इससे छुटकारा बहुत जल्दी मिल जाता है। अगले नुस्खे की बात करें तो जो हमारे घर में हल्दी होती है, हल्दी की गंडी होती है, उसको तवे पर रख कर भून लें और उसको बाद में ताज़े पानी के साथ 1 चम्मच हल्दी लें। यह भी हिचकी बंद करने के लिए बहुत ही रामबाण उपाय है। अगर आप प्याज के रस में शहद की 2 बूंदें मिलाकर उसको चाट लें तो भी हिचकी आनी बंद हो सकती है। इसके अलावा 1 चम्मच नींबू का रस, 1 चुटकी काला नून और 1 चम्मच शहद, इन तीनों को मिलाकर अगर हम थोड़ा थोड़ा चाटते जाएं तो इसकी बंद हो जाएगी। अगला नुस्खा है जो हमारे घर में देसी घी होता है, उस देसी घी को थोड़ा सा गर्म करके उसमें 1 चुटकी जो हमारा लाहौरी नमक होता है उसको डाल दें और इसको सूंघें। इसको सूंघने से भी जो है हिचकी आनी बंद हो जाएगी। अगर आपके घर में पुदीने का रस, नींबू का रस और शक्कर हैं तो इन तीनों का 1 चम्मच लेकर मिला लें और तीनों को थोड़े से पानी में घोल कर पी जाएं। यह भी आपकी हिचकी को बंद कर सकता है। एक और बिल्कुल आसान तरीका भी है, अगर आप गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पी लेंगे तो यह तरीका भी आपकी हिचकी को बहुत हद तक कम कर देता है। अगर घर में काली मिर्च और धनिया के कुछ दाने हैं तो इनको भी मुंह में रख कर चूस लें, यह भी आपकी हिचकी को बंद कर देंगे।